स्टेथोस्कोप सिर्फ दिखावे के लिए नहीं होते हैं, वो लब डब आवाजें हमें आपके दिल के बारे में बहुत कुछ बताती हैं। जब भी कोई डॉक्टर या नर्स आपके सीने पर स्टेथोस्कोप रखता है तो वो सिर्फ एक रूटीन चेकअप नहीं कर रहा होता, बल्कि आपके दिल की सेहत की गहराई से जांच कर रहा होता है। दिल की धड़कनें, उनकी आवाजें और उनका पैटर्न, ये सब मिलकर आपके हार्ट के बारे में कई राज खोलते हैं। जब आप स्टेथोस्कोप से दिल को सुनते हैं तो आपको दो मेन साउंड सुनाई देंगी, S1 और S2। ये दोनों साउंड्स हर हार्ट बीट के साथ आती हैं और इन्हें सुनना हर डॉक्टर के लिए एक बेसिक स्किल है। पर इनका असल में क्या मतलब होता है? चलो इसे आसानी से समझते हैं। दिल के हर बीट में ये साउंड्स एक खास सीक्वेंस में आती है और हर साउंड का अपना एक महत्व है। सबसे पहले S1 लब साउंड है। S1 को हम लब कहते हैं और ये साउंड दिल के कॉन्ट्रैक्शन की शुरुआत में आती है। ये तब होता है जब दिल के कॉन्ट्रैक्शन की शुरुआत में माइट्रल और ट्राइक्स्पिड वाल्व बंद होते हैं, जिसे हम सिस्टोल कहते हैं। जब ये वाल्व बंद होते हैं तो ब्लड वेंट्रिकल्स से बाहर की तरफ पुश होता है और यही वो पल है जब S1 साउंड बनती है। S1 आपको दिल के एपेक्स, मतलब सबसे नीचे के सिरे पर सबसे अच्छी सुनाई देगी। अगर आप स्टेथोस्कोप को दिल के निचले हिस्से पर रखें तो S1 की आवाज सबसे क्लियर सुनाई देती है। S1 की आवाज आमतौर पर थोड़ी तेज और शार्प होती है और ये बताती है कि दिल की वॉल्व्स सही से काम कर रही हैं या नहीं। अगला है S2 डब साउंड। S2 को हम डब कहते हैं और ये साउंड S1 के बाद आती है। यह तब होता है जब दिल के रिलैक्स होना शुरू करते ही एओर्टिक और पल्मोनरी वाल्व बंद होते हैं। यह डायस्टोल की शुरुआत है। S2 साउंड तब बनती है जब ब्लड वेंट्रिकल से बाहर निकल चुका होता है और दिल रिलैक्स करता है। S2 दिल के बेस, मतलब ऊपर की तरफ सबसे तेज सुनाई देती है। अगर आप स्टेथोस्कोप को दिल के ऊपरी हिस्से पर रखें तो S2 की आवाज सबसे ज्यादा प्रोमिनेंट होती है। S2 की आवाज थोड़ी हल्की और शॉर्ट होती है, लेकिन इसका पैटर्न बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सब क्यों जरूरी है? S1 और S2 को ध्यान से सुनने से हमें पता चलता है कि दिल की धड़कन स्ट्रांग और रेगुलर है या कहीं कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है। अगर इन साउंड्स में कोई बदलाव आता है तो वो किसी बीमारी या हार्ट कंडीशन का संकेत हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, एक सॉफ्ट S1 का मतलब माइट्रल स्टेनोसिस हो सकता है, यानी माइट्रल वाल्व ठीक से नहीं खुल रहा है। एक लाउड S2 हाइपरटेंशन का सिग्नल दे सकती है, यानी ब्लड प्रेशर बहुत ज्यादा है और हार्ट को ज्यादा मेहनत करनी पड़ रही है। और एक स्प्लिट S2 राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक या पल्मोनरी हाइपरटेंशन की तरफ इशारा कर सकती है। स्प्लिट S2 का मतलब है कि S2 की आवाज दो हिस्सों में बंट गई है, जो खासकर सांस लेने के दौरान सुनाई देती है। तो अगली बार जब आप अपना स्टेथोस्कोप यूज करें तो ध्यान से सुनना। S1 का मतलब लब और सिस्टोल शुरू होता है और S2 का मतलब डब और डायस्टोल शुरू होता है। S1 और S2 के अलावा भी कई और हार्ट साउंड्स होती है, जैसे S3 और S4, लेकिन S1 और S2 सबसे बेसिक और जरूरी है। इनकी मदद से आप हार्ट के फंक्शन को जल्दी और आसानी से समझ सकते हैं। ये बेसिक हार्ट साउंड्स हैं जो प्रॉब्लम्स को जल्दी पकड़ने और आपके पेशेंट्स को सेफ रखने में हेल्प करती हैं। अगली बार जब आप हार्ट बीट सुने तो इन साउंड्स को पहचानना न भूलें। ये आपके पेशेंट की लाइफ बचा सकती हैं।